पेट में जैसे कभी कभी अफारा हो जाता है, कहते हैं अफारा, यानी गैस वगैरह बहुत हो जाती है, तो उसमें जो है लौंग, सौंठ, काली मिर्च, पिपली, इनको बराबर मात्रा में लेकर के और सेंधा नमक के साथ इनको बारीक करके उसका सेवन किया जाए तो पेट की गैस वगैरह को भी शांत करता है। पेट के कीड़ों के लिए भी अच्छा होता है। लौंग का चूर्ण जो होता है पेट के कीड़ों के लिए भी अच्छा होता है। इसके अलावा फेफड़े के रोगों में भी ये काफ़ी लाभ करता है। पुरानी खांसी के लिए भी ये लौंग अगर पानी में उबाल करके गुनगुने उस पानी का इस्तेमाल किया जाए उसका, तो ये जो है पुरानी खांसी को भी ठीक करता है। इसके अलावा इसका चूर्ण शहद के साथ दिया जाए तो ये पुराने खांसी को ठीक करता है।